बेटाउन अब जितना फिल्मों के लिए फेमस नहीं रहा उससे जादा तो स्टार्ट्स की लाइफ को लेकर हो गया है फैंस अपनी फेवरेट एक्टर और एक्टरिस की जिन्देगी से जुड़ी हर छोटी बात जानने के लिए बेताब रहते हैं ऐसे में सेलिप्स भी अपने चाहने वालों को कभी नारास नहीं करते और आए दिन तोशल मीटर पर एक से बढ़कर एक फोटो और वीडियो शेयर करते रहते हैं इसी कड़ी में एक बार फिर अपने करवी फिगर के लिए फेमस जानवी कपूर से लेकर फिटनेस क्वीन मलाइका अरोडा को माया नगरी में स्पोट किया गया जिसमें वो काफी साधा खुबसूरत दिखाई दे रही थी सबसे पहले बाद जानवी कपूर की बॉलिवुड की होट एक्टरिस में गिने जाने वाली जानवी कपूर की अच्छी खासी फैन फॉलोइंग है अपने लुक से वो लोगों को इंप्रेंस करती रहती है ऐसे में एक बार फिर जानवी को बांदरा में जिम के बाहर साथ ही वर्क फ्रेंट की बात करें तो जानवी इन दिनों अपनी अपकमिंग मूवी मिली को लेकर चर्चा में है और ये फिल्म चार नवंबर को सिनमा घरों में दस्तक देने वाली है फिटनेस कुईन मलाइका अरोडा के बारे में तो सब जानते ही हैं बीते दिनों उन्होंने अपना 49 जन्म दिन भी मनाया है हलेकि उन्हीं देखकर मलाइका के उम्र का अंदाजा लगाना बेहत मुश्किल है आज भी उनकी फिटनेस और खुपसूरती में कोई कमी नहीं आई है अपनी फिटनेस को बरकरार रखने के लिए मलाइका अरोडा कड़ी मेहनत करती हैं एक बार फिर मलाइका को जिम वेर में देखा गया जिसमें वो काफी जादा फिट दिखाई दे रही थी तारा सुतारिया बॉलिवुट की राइजिंग स्टार तारा सुतारिया भी उन खुपसूरत हसीनाओं में से एक है जो अपने लुक से फैन्स को दिवाना बना दिलती है ऐसे में एक बार फिर बॉलिवुट की इस हसीना को मुंबई एयरपोर्ट पर देखा गया लोग की बात करें तो तारा ने पिंक कलर का सूट पहना हुआ था जिसमें वो काफी जादा स्टनिंग लग रही थी इसी दोरान वो पैपराजी को भी जम कर पोस्ट देते हुए नजर आई सारा अली खान किसी परिचे की मोहताच नहीं बॉली वुट की सबसे खुपसूरत हसीना सारा को पैपराजी ने जिम के बाद कैमरे में कैप्चर कर लिया इस दोरान सारा का स्वैग और स्टाइल दोनों ही देखने लायक थे लोग के बात करें तो सारा ने पिंक कलर के शॉट्स के उपर यलो इनर और वाइब टॉप पहना हुआ था जिसमें वो काफी जादा होट लग रही थी फिलाल आपको इन हसीनाओं का ये लोग कैसा लगा कमेंट के जरिए जरूर बताएं साथ ही ऐसे ही चटपटी खबरे देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और बैल आइकन दबाना बिलकुल न भूले